घने जंगलों में मुश्किल से खेती करके सरसों का शुद्ध तेल कैसे निकाला जाता है, आइए दिखाती हूँ। सुबह सुबह जब हल्की धुंध और ठंडी हवा चल रही होती है, हम अपने छोटे से खेत में जल्दी पहुँचते हैं क्योंकि यहाँ जंगली जानवरों का खतरा रहता है। हमें फसल काटकर शाम से पहले ही घर लौटना होता है ताकि अंधेरा होने पर किसी जानवर से सामना न हो। हम अपनी पूरी तरह सूख चुकी सरसों की फसल प्यार से काट कर घर लाते हैं। गाँव पहुँचकर इन्हें आंगन में जमीन पर बराबर फैला देते हैं और एक छोटे ट्रैक्टर को इन पर धीरे धीरे खूब रौंदते हैं ताकि डंठल टूटकर दाने आसानी से निकल जाए। इसके बाद इन पर से सारी सूखी लकड़ी जैसी झाड़ियाँ चुन चुन कर अलग करते हैं ताकि सिर्फ साफ सरसों के दाने बचे। इन मोटे मोटे दानों को गर्म सूखी जगह पर अच्छी तरह फैला देते हैं और 2 से 3 हफ्तों तक छोड़ देते हैं ताकि इनमें से सारी नमी निकल जाए और तेल निकालना आसान हो जाए। समय पूरा होने पर हम इन्हें अपनी देसी पंखी वाली मशीन में डालते हैं जिसमें अंदर एक पंखा